वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्ल्ड सामाजिक संस्था द्वारा ज़रूरतमंद महिलाओं की सहायता करते हुए उनको रोजगारपरक ट्रेनिंग देने और अपने पैरों पर खड़ा करने के उद्देश्य से एक ब्यूटिशियन वर्कशॉप का आयोजन किया गया। ये ब्यूटिशियन वर्कशॉप पायल पांचाल मेकओवर अकेडमी बोरखेड़ा द्वारा दी गई। मेरा नाम संगीता पुरुषवानी है। मैम, आपकी संस्था का नाम क्या है? हमारी संस्था का नाम वाओ वाओ है, वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्ल्ड। ये संस्था आपकी क्या क्या काम करती है? ये संस्था एजुकेशन के लिए अवेयरनेस और एनवायरनमेंट का काम करती है। आगामी कार्य क्या रहेगा आपकी संस्था का? हमारा नेक्स्ट वर्कशॉप फैशन डिजाइनिंग का है, जरूरतमंद लड़कियों के लिए। मेरा नाम सुमन माहेश्वरी है और हमारी संस्था है वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्ल्ड। ये संस्था इन बच्चियों के लिए ब्यूटिशियन का कोर्स करा रही है, एक कार्य वर्कशॉप चला रही है। ये बच्चियां इसमें सीख रही हैं और सीख करके ही अपने रोजगार को आगे बढ़ा सकती हैं, उसके लिए आगे बढ़ सकती हैं। इस वर्कशॉप को आप कहाँ ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं? इस वर्कशॉप को हम पायल मेकओवर अकेडमी पे करवा रहे हैं। आपकी संस्था और आगामी क्या कार्य करना चाहती है? सर, हमारी संस्था फैशन डिजाइनर की और आगे काम करना चाहती है। जो ज़रूरतमंद लड़कियां होती है उनको फैशन डिजाइनर का कोर्स करा के उनको रोजगार से लगाना चाहती हैं। मेरा नाम रितिका जारवाल है। आपका अनुभव कैसा रहा? मेरा अनुभव बहुत अच्छा रहा। पायल मेकओवर अकेडमी बहुत अच्छी है। पायल दीदी ने बहुत अच्छे से सिखाया हमें और हम आगे भी कुछ कर सकते हैं, इस लायक हमें बनाया। मेरा नाम भावना है और हम पायल मेकओवर अकेडमी में पायल मैम के द्वारा यहाँ पर पार्लर कोर्स करते हैं। आपका कैसा अनुभव रहा? हमारा बहुत अच्छा अनुभव रहा। पायल और मैम के साथ आपका इंटरेक्शन कैसा रहा? बहुत अच्छा। तो हमें यहाँ पर बहुत कुछ सीखने को मिला, जैसे वैक्स, फेशियल, स्क्रब वगैरह ही। मेरा नाम आकांक्षा है। मैं यहाँ वाव संस्था के द्वारा पायल मेकओवर अकेडमी में ब्यूटिशियन का कोर्स करने आई हूँ। यहाँ हमें ब्यूटिशियन के द्वारा बहुत कुछ सी चीज़ें सिखाई जाती है, जैसे मतलब ब्यूटिशियन में बहुत कोर्स होते हैं, क्लीन अप, थ्रेड्स, वैक्सिंग एंड। तो आपका ये अनुभव कैसा रहा सीखने का? मेरा यहाँ का अनुभव बहुत अच्छा रहा। मुझे यहाँ पायल मैम के द्वारा बहुत कुछ सीखने को मिलता है एंड मैं संस्था को और पायल मैम को धन्यवाद कहना चाहूँगी। थैंक यू। मेरा नाम ज्योति केरवाल है और वाव संस्था के द्वारा हम पायल मेकओवर एकेडमी से जुड़े हैं और पायल मैम ने हमें बहुत अच्छे से अच्छा मेकअप कोर्स कराया है और हम इस संस्था को और पायल मैम को बहुत थैंक यू कहते हैं। अभी हमने फेशियल का टॉपिक स्टार्ट किया था। रुको। रेजुविनेशन का मतलब क्या होता है? रेजुविनेशन का मतलब होता है रेजुवेनेशन। रेजुविनेशन का मतलब होता है किसी भी चीज को फिर से बनाना, जैसे किसी को वापस जवान करना। तो इसका मतलब होता है, इसमें फेशियल का जो टॉपिक है इसके अंदर हम इसको मानते हैं फेशियल में जितने भी स्टेप हमने किए हैं उसको लॉक करना। क्लींजिंग, इसके बाद एक्सफोलिएटर, इसके बाद आपको टोनर से स्प्रे करना है। स्प्रे करके हाइड्रेशन के लिए आपको जेल का यूज करना है। इसके बाद नरिशमेंट देना है जो कि मसाज क्रीम से देंगे। इसके बाद आपको रेजुविनेशन करना है। रेजुविनेशन का मतलब होता है फेस पे मास्क लगाना। जो जितने भी हमने क्लीन अप में या फेशियल में स्टेप किए हैं इनको लॉक करने का काम रेजुविनेशन करता है। किसी को कुछ पूछना है तो पूछ सकता है। हाँ दीदी, टोनर का कब यूज किया जाता है? टोनर का यूज आपको डीप क्लींजिंग करनी है, उसके बाद एक्सफोलिएटर करना है। एक्सफोलिएटर के बाद आपको टोनर का स्प्रे करना है। दीदी, ये रेजुविनेशन कब यूज करना है? रेजुविनेशन नरिशमेंट के बाद आपको यूज करना है। जो आपके फेशियल के जो स्टेप आपने किए हैं उनको लॉक करने का काम करेगा। पायल जी, आपकी संस्था पर जो वर्कशॉप करवाई है आपने,
इसमें और आपने अभी तक जो 500-600 लड़कियों को वर्कशॉप दी है, तो उनमें और इन लड़कियों में आपको क्या अंतर दिखाई देता है? डिफरेंस मुझे लगा जो ऑलरेडी जो कोर्स कर सकते हैं उनमें इंटरेस्ट कम होता है और इन गर्ल्स में इंटरेस्ट ज़्यादा है। ये एक्चुअल में कुछ सीख कर और फील्ड में वर्क करना चाहती है, तो मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट इनमें लगा। मैम, अगर ये लड़कियां एडवांस कोर्स करना चाहें आपके साथ जुड़ करके, तो आप उनका सहयोग करेंगी क्या? आगे भी मुझसे जितना हो सकेगा मैं सारा इनके लिए करना चाहूंगी। अभी भी मैंने इनको काफी अच्छा कोर्स करवाया है, आप पूछ सकते हैं गर्ल्स से। धन्यवाद मैम।